अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सबका? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ वीडियो का इंतज़ार कर रहे होंगे, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था कि जल्द एक नई वीडियो के साथ हाजिर होऊंगा आपके पास। आज ये वीडियो है, इसमें एक आवाज़ आ रही है। इसके पिछले व्हील में ब्रेक शू नए चेंज किए थे, उसमें एक आवाज़ आ रही है। उस आवाज़ को ट्रेस करना है और उसको ख़त्म करना है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये फ़ॉल्ट आप दोस्तों से शेयर कर दूं, ताकि जो लोग इस आवाज़ की अज़ियत से परेशान हैं वो इसको देखकर ठीक कर सकें और इसको मसले को हल कर सकें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपके सामने मैंने जो है वो आपको इसका तजर्बा करके दिखाया। ये देखा आपने कितनी बुरी आवाज़ आती है कि आप लोग खुद अकेले जा रहे हों, फैमिली साथ हो, अजीब अजीब आवाज़ें पिछले व्हील से आती हैं। मैंने और भी मोटरसाइकिलों को नोट किया, तो वही सीन आज मेरी मोटरसाइकिल में भी हो गया। मुझे बहुत बुरा लगा, मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई है और लोग अजीब अजीब नज़रों से आपको देखते हैं। अब ये जो फॉल्ट है ये इस जगह पे है, इसके अंदर है। इसके लिए हमें इसका व्हील खोलना पड़ेगा और देखना पड़ेगा इसकी प्रॉब्लम क्या है। चलें जी, अल्लाह को याद करते हैं और उम्मीद करते हैं कि ये फ़ॉल्ट हम खुद ही दूर करेंगे और आप दोस्त भी इसको देखकर अपना मसला खुद ही हल करेंगे। जीपी का व्हील खोलते वक्त एक चीज़ की एहतियात करें। ये जो सामने आपको गरारी नज़र आ रही है, ये देखें, ये इसका एक्सल पूरा कभी भी बाहर ना निकालें यहाँ से। ये तकरीबन यहाँ तक इसको रहने दें। उसकी वजह यह है कि अगर आप इसको पूरा खींचेंगे तो आपकी ये जो चैन गरारी है वो नीचे गिर। आपको अच्छी तरीके से ज़रा रेगमल इस तरह का लेके, इस तरह का रेगमल लेके आपको अच्छे तरीके से ज़रा साफ कर लें ताकि इसमें कोई कचरा वगैरह हो तो निकल जाए। और एक बात याद रखें, इनको भी थोड़ा थोड़ा देखभाल लगाएं ताकि इनका भी सरफेस जो है वो एक साथ साफ हो जाए।
स्प्रिंग है, इनके ऊपर हल्की हल्की ग्रीस लगा देंगे। जैसे इस पे लगाइए, इसी तरह इस पे भी आप ग्रीस लगा दें। इस तरह आप ग्रीस लगा दें। बस दोस्तों, इतना सही काम है।